जय हो। चल रहे हैं हम लोग। टाइम कितना हुआ? टाइम हो गया 2:58। दिन भर कुछ नहीं हुआ। अभी जा रहे हैं हम लोग प्रताप नगर, है ना? जयपुर प्रताप नगर। और गाड़ी का चक्का लेना है, गैस भरवाना है। आप भी चलो हमारे साथ। ये कौन सा जगह है ये चौक? महाराणा प्रताप सर्किल, प्रताप नगर। मौसम तो भाई बहुत सुहाना है यार, है ना? पापा से सारी हाँ, पापा के बिना तो कुछ नहीं कर सकता मैं। पहुंच गए भाई, यहाँ से टायर लेंगे अब अपन। ये वाला पूरा खत्म हो गया है। भाई ये मशीन है जिससे टायर को इजीली निकाल देंगे। और ये जो उससे है ना, ये ऊपर वाला जो अभी दो दिख रहा है, उससे टायर को लगा भी देते हैं। तगड़ा कर रहा है यार, ये ना बैठ रहा है, ये तगड़ा आवाज कर रहा है यार। रेंज वेंज का कोई जानकारी नहीं है, मशीन से खर खर। ये क्या जिससे घूमता है? हवा का प्रेशर से घूमता है क्या? हाँ, हवा का प्रेशर। वगैरह ढल गया है, अब जा रहे हैं घर। ओ अभी गैस डलवाना है ना? गैस भी डलवाना है अभी। ये देखो ड्राइवर साहब क्या मस्त। ड्राइवर जी अपने ड्राइविंग पे ध्यान दे रहे हैं। तो आप भी गाड़ी चलाएं तो आप मोबाइल पे नहीं, ड्राइविंग पे ध्यान दें। भाइयों अभी ख़त्म हो गया आज का दिन। मैं अपने सेटअप पे बैठा हूँ, तो बस आज कुछ ज़्यादा नहीं हुआ। गए थे अपन और उसका गाड़ी उड़ी का वो टायर वगैरह चेंज करा दिया और एलपीजी भरा दिया।
उसके बाद आ गए। इतना ही काम हुआ, ज़्यादा नहीं हुआ। तो अभी मैं जा रहा हूँ, आपका भाई जा रहा है पढ़ने, एग्ज़ाम भी है। सो बाय, टेक केयर, डुडुम।